नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर जिग्नेश अर्षद राय परमार के होम्योपैथिक चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आप नए हैं और हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो तुरंत ही आप हमारे चैनल के को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। आज के डिस्कशन का टॉपिक है खांसी, सूखी खांसी, ड्राई कफ। ये बहुत ही एक पेचीदा मामला है कि जिससे दूसरी सारी पैथियों में बहुत ही मुश्किल से पीछा छूटता है, या कई बार पीछा छूटता भी नहीं है। और कई बार तो जो पेशेंट होता है जिसको ये प्रॉब्लम हुआ होता है उसको ऐसा लगता है कि ये खांसी मेरी जान लेके ही छोड़ेगी। तो इतनी जो परेशानी होती है दोस्तों सूखी खांसी की, उससे होम्योपैथी से आसानी से बचा जा सकता है। होम्योपैथी में इसका बहुत ही बढ़िया इलाज है, तो वो इलाज करने से वो पूरा का पूरा ख़त्म हो जाता है, कोई भी शिकायत रहती नहीं है और जल्द से जल्द मिट जाती है। तो दोस्तों अभी आपको सूखी खांसी के बारे में हम जानकारी देंगे। सबसे पहले कि ड्राई कफ या सूखी खांसी है क्या। तो नॉर्मली जैसे किसी को भी सर्दी ज़ुकाम हो जाता है तो अगर वो रूटीन में कोई एलोपैथिक ड्रग या एलोपैथिक दवाइयाँ दूसरी कोई भी ट्रेडिशनल दवाइयाँ लेते हैं तो उससे सर्दी खांसी को सुखाने के लिए दवाई दी जाती है, जैसे एंटीबायोटिक्स वगैरह। तो उससे क्या होता है, वो सब सूख जाता है और वो सूख के वहाँ गले में या कोई भी जगह पे जहाँ पे सूखा है वहाँ पड़ा रहेगा। तो उसके बाद में क्या होगा कि वो सूख जाने की वजह से जब भी आप सांस लेते हो तो आपकी पूरी जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, बेसिकली डिस्चार्ज को सुखाया जाता है तो अंदर की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो भी सूख जाती है दोस्तों। तो वो सुखाने की वजह से क्या होगा कि जब भी आप सांस लेंगे यानी डीप ब्रीदिंग जब होता है तो उससे हवा वहाँ पे जो सूखा हुआ रीजन है जो नॉर्मली सॉफ्ट रहना चाहिए, गीला रहना चाहिए, तो वो गीला नहीं रहता है, पूरा ड्राई हो जाता है। और जैसे ही वहाँ पे फोर्सफुली हवा टच होती है तो आपको इरिटेशन होता है गले के अंदर और खांसने की इच्छा होती है और आपको कंपलसरी खांसना ही पड़ता है। अगर आप नहीं खांसोगे तो आपको जैसे वो एक टर्मिनोलॉजी है घबराहट, माने सांस लेने में दिक्कत होना, ये हो सकता है। तो इसलिए आपको खांसना पड़ता है। और अगर आप सोए हुए हो और अचानक से भी खांसी स्टार्ट हो जाए तो आपको सीधा बैठ जाना पड़े, इतनी ज़्यादा वो खांसी इरिटेटिंग होती है। और कई लोगों को खांसते खांसते पूरे यानी रिब्स में जो दर्द होने लगता है, पूरे चेस्ट में, यानी ये पूरा जो रीजन होता है वो दर्द करने लगता है इतनी ज़्यादा। और ये खांसी चलती भी बहुत लंबे समय तक है, 1 महीने से कई बार 3 महीना 4 महीना तक चलती है। डॉक्टर अपनी तरह से अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स करते रहते हैं पर कई बार मोस्टली उसमें कोई फ़ायदा मिलता नहीं है, ऐसा हमने देखा हुआ है। तो सूखी खांसी इतनी यानी ट्रबलसम, इतनी खतरनाक होती है कि जिससे आदमी मरता भले नहीं है पर उसको इतनी परेशानी होती है कि उसको ऐसा लगता है इससे तो मर जाना अच्छा, क्योंकि वो ना ढंग से सो पाता है, ना ढंग से बोल पाता है, ना ढंग से हंस पाता है। ज़्यादा बोलने पर, थोड़ा सा ज़ोर से बोलने पर तुरंत खांसी चालू हो जाती है। अगर खुश हो गए और हंसना चालू किया तो भी खांसी चालू हो जाती है। तो ये सब दिक्कतें होती हैं जिससे आदमी बहुत ही परेशान हो जाता है। तो सूखी खांसी क्या है वो तो बता दिया कि म्यूकस मेम्ब्रेन्स जो ड्राई हो जाती है उसकी वजह से ये ड्राई इरिटेटिंग कफ प्रोड्यूस होता है। तो उसमें कफ बेसिकली निकलता ही नहीं है, कफ कहा जाता है, खाली ड्राई कफ नाम है उसका, बाकी कफ उसमें निकलता बिल्कुल नहीं है, सिर्फ खांसते रहते हो आप। तो खांसने से वो दर्द वगैरह भी क्रिएट होता है, जैसे हमने आगे आपको समझाया है। तो सूखी खांसी का जो मेन रीज़न यानी क्या है वो भी पता चल गया और रीज़न भी मेन पता चल गया कि म्यूकस मेम्ब्रेन्स जो सूख जाती है उसी की वजह से ये खांसी क्रिएट होती है। तो अब क्या करना चाहिए, बेसिकली उसका सीधा उल्टा करना है हमें कि म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई हो गई है, उससे खांसी आ रही है, तो हमें उसको नॉर्मल करना है, उसको स्मूथ बनाना है और उसको वेट बनाना है। तो उसके लिए जो है होम्योपैथी में बेस्ट दवाइयाँ रहती है, जो आप हमें कंसल्ट करके वो दवाई ले सकते हैं। आपके सिम्टम्स के अनुसार आपको दवाई दी जाएगी और उससे वो मैटर पूरा क्लोज हो जाता है। तो ये जो रहता है कि सूखी खांसी का मीन्स ड्राई कफ किस तरह से होता है और उसको कैसे कंट्रोल में किया जा सकता है वो भी आपको बता दिया गया। अभी दूसरा एक मैनेजमेंट भी और बताएंगे उसमें कि उसके लिए दवाई के सिवा भी आप कुछ कर सकते हैं जिससे आपको थोड़ी सी राहत मिले।
तो जैसे बताया कि ये सूखा गला हो जाता है, सूख जाता है, उसकी वजह से सूखी खांसी आती है। तो डेफिनेटली उसमें पानी पीने से आपको फ़ायदा ज़रूर होगा, यानी जितना हो सके उतना आप पानी ज़्यादा पीजिए। तो उससे क्या होगा, म्यूकस मेम्ब्रेन थोड़े टाइम तक से वो गीला रहेगा, तो उतने टाइम एटलीस्ट आपको राहत मिलती रहेगी। तो ये प्रोसेस आप रिपीट जितनी बार चाहो कर सकते हो। रात में सूखी खांसी आने का एक और दूसरा रीज़न होता है जिसे PND कहा जाता है। PND माने पोस्ट नेज़ल ड्रिप, माने अगर आपको सर्दी ज़ुकाम हुआ है और सर्दी ज़ुकाम होने के बाद जो डिस्चार्ज है वो आपके नाक में से इकट्ठा होकर सीधा सोने के टाइम पे गले में गिरता है, और जैसे ही वो डिस्चार्ज गले में एक बूंद भी गिरेगी तो उस टाइम पे आपको ज़बरदस्त इरिटेशन होगा और सीधा ही सूखी खांसी इतनी ज़्यादा आएगी कि आपको सीधा बैठ ही जाना पड़ेगा, आप लेटे रह नहीं सकते हो। तो ये PND अलग चीज़ होती है जो पोस्ट नेज़ल ड्रिप जिसे कहा हमने, तो उसका दूसरे कोई वीडियो में डिस्कशन करेंगे क्योंकि वो बहुत बड़ा टॉपिक है, तो उसके बारे में अभी डिस्कशन नहीं किया जा सकता। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ सूखी खांसी के लिए हमने डेडिकेट किया हुआ है, तो उसके बारे में ही हम बताएंगे। पर ये एक दूसरा कारण जो होता है कि जिसकी वजह से ये इश्यू होता है। तो मेनली 2 रीज़न्स होते हैं कि एक तो गला सूख जाने की वजह से ड्राई कफ होता है, और उसमें मोस्टली सर्दी ज़ुकाम दूसरी तरीके से, जैसे एलोपैथिक दवाइयाँ खाने के बाद या कोई भी ऐसी दूसरी ट्रेडिशनल दवाइयाँ जो होती है वो खाने के बाद जो दवाइयाँ यानी डिस्चार्ज जो निकलता है उसको सुखा देती है, वैसी दवाइयाँ खाने के बाद इस तरह का इरिटेटिंग कफ स्टार्ट हो जाता है। तो उसको सही करने के लिए होम्योपैथी बेस्ट है, और अगर दूसरी तरह से कहा जाए तो सिर्फ होम्योपैथी में सबसे बढ़िया इसमें दवाइयाँ हैं और जिससे वो आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। तो दोस्तों, आपको पानी भी पीना है, आपको ऐसा लिक्विड डाइट भी ज़्यादा से ज़्यादा लेना है, और सॉलिड चीज़ें कम से कम लेना होगा ताकि वो गले को छिले नहीं, क्योंकि गला जितना छिलेगा उतनी ज़्यादा आपको खांसी आएगी। और फिर उसके बाद उसमें इन्फेक्शन होने के भी चांसेस है, क्योंकि छिल जाएगा तो उसमें जो रैशेस बनेंगे अल्सर जैसा हो सकता है, तो अल्सर में इन्फेक्शन लगने के चांसेस रहते हैं, बुखार भी आ सकता है, सब कुछ हो सकता है, वो लेटर स्टेज की बात है। पर अगर ये कुछ भी नहीं होता तो भी खांसते खांसते पेशेंट बहुत थक जाता है। तो दोस्तों, आपको सूखी खांसी क्या है, कैसे होती है और उसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है वो सब आपको बता दिया गया है। अभी उसके क्योर के बारे में हम बताएंगे कि क्योर में ऐसा है, होम्योपैथी इसके लिए बेस्ट है, और इसके लिए आप हमें कंसल्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9067145149, और ये जो थंबनेल है उसमें भी डिस्प्ले में दिया जाएगा। साथों साथ हमारे वेबसाइट है उसको भी विजिट कर सकते हैं www.kasamhealthcare.net। तो दोस्तों, आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा, और अगर आपने पसंद किया है तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना मत भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों कई लोगों की ये सूखी खांसी की वजह से रातों की नींद हराम हो जाती है और दूसरे दिन वो काम करने के लायक भी नहीं रहते हैं। तो हो सकता है अगर आपका एक छोटा सा शेयर किसी को मदद कर सके और वो अपनी इस जो बीमारी है उससे निजात पा सके। तो दोस्तों, ज़रूर से इसको लाइक शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, और अगर आपने सब्सक्राइब भी कर लिया है तो आप बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे हर एक नए आने वाले वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहेगी और आप हमसे तुरंत जुड़ पाएंगे। दोस्तों, हम जो भी इन्फॉर्मेशन, जो भी इसमें जो नॉलेज है, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो टोटली डिफरेंट होता है। हम जो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो आपको शायद दूसरे कोई वीडियो में यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। इसलिए हमारी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एक भी वीडियो आप चूकेंगे तो आप थोड़ा सा जो ज्ञान आपको मिलना चाहिए उससे आप दूर रहेंगे, और हो सकता है वो छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको बड़ी कोई प्रॉब्लम से बचा सके। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।